नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राव मोबाइल टेक यूट्यूब चैनल। इस मोबाइल में चार्ज नहीं हो रहा है, कस्टमर का कहना है। हम चेक कर ले रहे हैं, देख करके चार्ज नहीं हो रहा है। मोबाइल भी स्विच ऑफ हो गया चार्ज नहीं होने के कारण। अब इसे देखते हैं कैसे इसका समाधान हो। खोलते हैं इसे। Redmi 6A मोबाइल है MI का। अब इसे ओपन करते हैं। बैटरी कनेक्टर को सबसे पहले रिमूव करना है। अब चार्जिंग कनेक्टर जो है कि बदलने के लिए सारे स्क्रू को रिमूव करना होगा। टच कनेक्टर है, इसे रिमूव करना है। एंटीना का वायर है। अब इसे हम फ्रेम से अलग कर लेते हैं। चलो बा कनेक्टर ख़राब है दोस्तों, अब इसे बदलना होगा। थोड़ा सा पेस्ट लगाना है। इसे आराम से निकालना है। अब इसे चेक करते हैं। कनेक्टर को रिप्लेस कर दिया गया है। अब इसे चेक करने की बारी है। चेक करते हैं, इसे पैक कर लेते हैं। उसके बाद जो है कि बैटरी को बैठा लेना है। इसके बाद चार्जर कनेक्टर लगाना है।
Redmi 6A मोबाइल है MI का। दोस्तों बन गया है, चार्ज हो रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ।